अच्छा, प्लम्बर के बारे में मुझे काफ़ी सारे दोस्तों ने पहले भी पूछा था कि पीडीओ के अंदर प्लम्बर का काम है या नहीं। मस्कत में तो प्लम्बर का काम काफ़ी है, लेकिन पीडीओ के अंदर हमारे कैंप के अंदर इस वजह से नहीं है। हमारा कैंप है छोटा सा, इसमें 5 साल के बाद मेंटेनेंस होती है, तो वन टाइम एक ही बार बंदे यहाँ पे आते हैं। वो प्लम्बर का, बिजली का, एसी मैकेनिक, टेक्नीशियन सारे बंदे आते हैं। वो 5 साल के बाद मेंटेनेंस होती है, उसको करके चले जाते हैं। पीडीओ के अंदर एक बड़ी कंपनी है, उसका बहुत बड़ा कैंप है, बीजीबी नाम है उसका। अगर आप उसमें अप्लाई करें तो शायद आपको वहाँ पे नौकरी मिल सकती है।